आज हम बात करेंगे इस एक खूबसूरत से ईडीसी फोल्डर के ऊपर। बारग्रीक कंपनी का ये बना हुआ है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें पॉकेट क्लिप दिया हुआ है, बैक लॉक सिस्टम है, स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, पार्शियल थ्रेडेड एज है इसका, ब्रास के इसके ये पिन है, ये देखिए जी, कंपनी का नेम लिखा हुआ है यहाँ पर। कंफर्टेबल इसका हैंडल है, ना बहुत बड़ा है ना बहुत छोटा, और ये आपकी डेली ईडीसी के लिए बहुत एक अच्छी नाइफ है। आपने पैकेजेस खोलने हों, आपने कार्टन्स खोलने हों, इसके अलावा छोटे मोटी फूड प्रेप के लिए। लॉक इसका काफ़ी मजबूत है, बिल्कुल भी ये इस तरह से बंद नहीं हो पाएगी जब तक कि आप इसको लॉक बैग से बंद ना करें। ये देखिए, दोस्तों ये मैंने आते हैं कंटेनर का माल जिसको कहते हैं लॉट का, वहाँ से मुझे ये मिला था और बड़ा इकोनॉमिकल। पिछले 3 साल से ये मेरे पास है। बी प्रिपेयर्ड।